We are starting with question number 27. In this question, we are having simplest form of tan inverse root 1 plus cos x plus root 1 minus cos x. Upon root 1 plus cos x minus root 1 minus cos x. Where x lies between 3 pi by 2 to pi. You have to find its simplest form. Now you can see, आपका पर जब भी इस तरह से होता है 1 plus cos x, 1 minus cos x under the root, तो हम क्या करते हैं? इसको 2 cos square half of the angle and 2 sin square half of the angle में convert कर देते हैं. So 1 plus cos x under the root will become 2 cos square x by 2 under the root plus 2 sin square x by 2 under the root upon में भी इसी तरीके से 2 cos square x by 2 minus 2 sin square x by 2. अब जब आपका x जो है वो पाई से 3 पाई बाई 2 के बीच में लाई कर रहा है तो x by 2 will lie in between. तीनों को आप क्या करोगे? 2 से डिवाइड कर दो. यानी कि x by 2 जो है that will lie from pi by 2 to 3 pi by 4. Pi by 2 to 3 pi by 4, यानी कि this will lie in the second quadrant. अब ये second quadrant में lie कर रहे हैं, तो second quadrant में you know जो आपकी cos वाली term होती है that is negative and जो sin वाली term होती है that is positive. तो इनको हम root से जब बाहर लेंगे, so this will be root 2, root 2, root 2 चारों में है numerator and denominator में से root 2 लेके आप cancel out कर दोगे. We will be left over here with minus cos x by 2 क्योंकि x by 2 lies in the second quadrant and second quadrant में your cos is negative. Then plus sin x by 2, second quadrant में sin is positive. Same here, this is minus cos x by 2. ये वाला negative sin already आपका है. Otherwise sin x sin square x by 2 का जब आप root लोगे तो that will be plus sin x by 2 as x by 2 lies in the second quadrant. अब ये आपका यहाँ से अगर मैं cos x by 2 चारों terms में से common ले लूँ और I can say कि dividing all the terms by cos x by 2 minus cos x by 2, so this will be 1 minus sin upon cos is tan. यहाँ दोनों जब negative से divide होंगे दोनों terms आपकी positive बन जाएंगे, so this will be 1 plus tan x by 2. So tan inverse 1 minus tan x by 2, 1 plus tan x by 2. आपने plus 1 में ये formula किया हुआ है, 1 minus tan x by 2 upon 1 plus tan x by 2 is tan of 45 minus theta. So this is pi by 4 minus x by 2. Now the tan inverse and tan will get cancelled. Then you will get your answer as pi by 4 minus x by 2. So option A will be your answer in this. यहाँ जो main चीज़ का आपने ध्यान रखना है वो ये रखना है कि अगर आपका x जो है वो third quadrant में lie कर रहा है तो x by 2 जो है वो आपका second quadrant में lie कर रहा है and due to that आप जब इसका root लोगे cos आपने negative लेना है, sin positive लेना है because in the second quadrant cos is negative and sin is positive. बाकी आपको rules पता है, you can do this. Now the next question, question number 28. Given that A is a non-singular matrix of order 3. Non-singular matrix means its determinant is not equal to 0. तो A जो है वो हमें एक non-singular matrix given है with order 3 such that A square is equal to 2A. A square जो है that is equal to 2A. Then we are to find the value of this determinant of 2a. इसकी हमें वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है. अब आप देखो अगर तो taking determinant of both तो मेरे पास ये आ जाएगा determinant of a square is equal to determinant of twice of a. अब आपको जो है ये फॉर्मूला भी पता है कि अगर हम determinant of
कोई भी लेते हैं, के ए लेते हैं सपोज, तो दैट इज इक्वल टू के रेज टू पावर एन इनटू डिटरमिनेंट ऑफ ए, वेयर एन जो है आपका दैट रिप्रेजेंट्स द ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स, के जो है एन जो है वो आपके मैट्रिक्स के ऑर्डर को रिप्रेजेंट करता है. सो दिस विल बी 3 ओवर हियर. तो यहां से जब आप इसको ओपन करेंगे तो दिस विल बी, दिस कैन बी रिटन इन दिस वे, दिस इज इक्वल टू 2, ऑर्डर हमें मैट्रिक्स का 3 गिवन था, तो डिटरमिनेंट ऑफ ए दैट इज 8 टाइम्स डिटरमिनेंट ऑफ ए. नाउ दिस कैन बी री रिटन एज, ये 8 डिटरमिनेंट ए आप इधर ले आएंगे तो दिस इज इक्वल टू 0, डिटरमिनेंट ए यू कैन टेक एज कॉमन. So from this we get either determinant A is equal to 0 or determinant A is equal to 8. अब क्योंकि matrix हमें non-singular given है तो determinant A is equal to 0 is rejected as matrix is non-singular. बच्चे mute yourself. तो इट मींस जो हमारी डिटरमिनेंट ए की वैल्यू आई है वो आई है 8. अब मुझे वैल्यू किसकी निकालनी है, डिटरमिनेंट ऑफ 2a यानी कि 2 क्यूब इनटू डिटरमिनेंट ए, 2 क्यूब इज 8 इनटू 8 दैट इज 64. सो द आंसर विल बी 64, दैट इज ऑप्शन सी विल बी योर आंसर. नाउ मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 29, वी आर टू फाइंड द वैल्यू ऑफ बी. इन बिटवीन अगर आपको बच्चे कोई स्टेप नहीं समझ आएगा तो आई हैव गिवन यू द ऑप्शन टू अनम्यूट, यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड आस्क योर डाउट. सो क्वेश्चन नंबर 29, द वैल्यू ऑफ बी फॉर विच द फंक्शन एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस कॉस एक्स प्लस बी इज स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग ओवर आर. हमें ये बताना है कि ये वैल्यू जो है स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग ओवर आर जो है कब होगी, बी की किस वैल्यू के लिए दिस विल बी स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग. अब यहाँ से मैं एफ डैश एक्स निकाल लूंगी, सो एफ डैश एक्स इज 1 माइनस साइन एक्स, बी का जो आपका डिटरमिनेंट है दैट विल बिकम 0, तो उसको हम नहीं लेके चलेंगे. सो वी विल टेक दिस एज एफ डैश एक्स इज इक्वल टू 1 माइनस साइन एक्स. एफ हमने स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग बताना है यानी कि 1 माइनस साइन एक्स इज लेस देन 0, 1 प्लस, दिस इज 1 माइनस साइन एक्स, 1 माइनस साइन एक्स जो है वो हमें लेस देन 0 हो गया, तो इट मींस कि जो आपका माइनस साइन एक्स है या यू कैन से 1 जो है दैट इज लेस देन साइन एक्स. 1 की वैल्यू जो है साइन एक्स से लेस नहीं हो सकती है क्योंकि हमें पता है जो साइन एक्स है उसकी वैल्यू जो है दैट लाइज इन बिटवीन माइनस 1 एंड प्लस 1, तो साइन एक्स ग्रेटर देन 1 जो है इज नॉट पॉसिबल या इज इम्पॉसिबल. सो बी की किसी भी वैल्यू के लिए जो है आपका एफ डैश एक्स जो है दैट इज नॉट स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग. So your answer will be no value of B exists. 29th ka aapka B option jo hai, that will be your answer as sin x can never be greater than 1. Now 30th question, ye aapka book ka hi hai question. In this question you are having, let R be the relation in the set N given by R is equal to A comma B such that A is equal to B minus 2 and B is greater than 6. A or B ka jo difference hai that is equal to minus 2 or B jo hai uski value hai greater than 6, or we can say that B is equal to A plus 2. A mein 2 add karoge to you will get the value of B. अब जो ऑप्शंस आपको गिवन है दैट इज 2.4, डिफरेंस 2 है इनमें, 3.8 डिफरेंस 2 नहीं है तो दिस तो कैन नॉट बी योर आंसर, 6.8 दिस कैन बी एंड 8.7 दिस कैन नॉट बी योर आंसर. यू आर लेफ्ट विद दीज टू ऑप्शंस. यहां से आपको चेक करना है आपका आंसर क्या हो सकता है.
ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, बट अगेन वी आर गिवन बी ग्रेटर देन सिक्स ऑल्सो. तो यहाँ पे आपका बी ग्रेटर देन सिक्स नहीं है, मीन्स दिस विल ऑल्सो बी रिजेक्टेड. सो दिस ऑप्शन सी विल बी योर आंसर. सो 6.8 बिलोंग्स टू आर फॉर दिस कंडीशन. नाउ द क्वेश्चन नंबर 31. क्वेश्चन नंबर 31 में वी आर गिवन points at which the function given by f of x is equal to x upon mod x for x less than 0 and x greater than equal to 0 ke liye this is minus 1. mod wala function jab bhi hamara hota hai we can rewrite the function. to jab aap function ko rewrite karoge x aapka less than 0 hai to function will become x upon mod x की जगह क्योंकि x less than 0 है so this will be minus x which is equal to minus 1. so function की value जब x less than 0 है तो this is minus 1 और जब x greater than equal to 0 है this is again minus 1. तो आपका जो function है वो एक continuous function constant function बन गया. तो constant functions जो हैं they are continuous for all real numbers. so it means x जो है that will belong to R. x less than 0 के सभी वैल्यूज के लिए दिस इज कांस्टेंट वैल्यू माइनस 1, x इक्वल टू 0 के लिए दिस इज माइनस 1, x ग्रेटर देन 0 यानी कि x की सभी पॉजिटिव वैल्यूज के लिए दिस विल अगेन बी माइनस 1. तो x बिलोंग्स टू रियल नंबर जो है यानी कि x बिलोंगिंग टू R के लिए दिस फंक्शन इज कॉन्टिन्यूस. नाउ द नेक्स्ट वन, 32nd क्वेश्चन में आपको a गिवन है, k a गिवन है, यू आर टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ unknowns k, a and b. a is equal to 0, 3, 2, minus 4 or a k times a aapko given hai 0, 2b, 3a and 24. a aapko given hai. So you can find out k times a. अब ये दोनों क्योंकि same matrix को represent कर रहे हैं तो both of these जो corresponding elements हैं that will be equal. तो 0 और 0 equal आ रहे हैं आपका. then 2k is equal to 3a. यानी कि a is equal to 2k by 3. then 3k is equal to 2b. यानी कि b is equal to 3k by 2. then minus 4k is equal to 24 यानी कि k is equal to minus 6. अब k की value minus 6 आप यहाँ पे put कर दोगे तो you will get the values of b as well as a. so sequence अब इसमें आपको ध्यान रखना पड़ेगा. you have been asked for the values of k, a and b. तो minus 6, minus 4 and minus 9 जिस option में आ रहा है क्योंकि समटाइम्स क्या होता है कि वो सीक्वेंस चेंज कर देते हैं, वैल्यूज जो है सेम होती हैं बट क्योंकि यहाँ पे रिस्पेक्टिवली है तो आप सबसे पहले के की वैल्यू लिखेंगे, देन यू विल राइट डाउन द वैल्यू ऑफ ए एंड देन द वैल्यू ऑफ बी और फिर आप अपना आंसर चूज करेंगे. इन केस अगर ऑप्शन में समवेयर यू आर हैविंग दिस एज योर आंसर तो यू विल नॉट मार्क दिस एज करेक्ट आंसर क्योंकि ये सीक्वेंस आपका चेंज हो जाएगा. इसमें आप ए की पहले वैल्यू लिख रहे हो फिर के की लिख रहे हो एंड देन यू आर राइटिंग द वैल्यू ऑफ बी. तो ये सीक्वेंस का आपने ध्यान रखना है. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, अ लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम इज एलपीपी के जो आपके क्वेश्चंस होंगे अगर उसमें देयर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ मेकिंग द ग्राफ तो रफ स्केच आप उसका बना सकते हो क्विकली. No need to plot it on the graph. अब इसमें हमें given है z given है 30x plus 50y and the equations are 3x plus 5y greater than equal to 15, 2x plus 3y less than equal to 18. x greater than equal to 0, y greater than equal to 0. x or y greater than equal to 0 means जो आपका feasible region है that will lie in the first quadrant. अब minimum value of z हमने निकालनी है तो quickly we will find out its corner points. 3x plus 5y equal to 15.
एक्स जीरो तो वाई थ्री, वाई जीरो तो एक्स आपका आ जाएगा फाइव. सेकेंड इक्वेशन टू एक्स प्लस थ्री वाई इक्वल टू 18. एक्स जीरो तो वाई इज सिक्स एंड वाई जीरो तो एक्स इज नाइन. तो एक्स जीरो पे वाई आपका थ्री है एंड एक्स फाइव पे वाई जीरो. तो दिस विल बी योर फर्स्ट इक्वेशन. दिस पॉइंट इज जीरो थ्री एंड फाइव जीरो. देन जीरो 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 पे वाई सिक्स है और एक्स नाइन है वाई जीरो पे. अब यहाँ पे देखो 3x plus 5y equal to 15. 0, 3 और 0, 5 वाली की शेडिंग आपकी इधर जा रही है और 2x plus 3y less than equal to 18 इसकी शेडिंग आपकी इधर आ रही है. उसके बाद ये और ये बाउंड करता है, तो योर बाउंडेड रीजन विल बी दिस वन. तो आपके जो कॉर्नर पॉइंट्स आ गए दैट इज 0, 3, देन दिस इज 0, 6, दिस इज 9, 0 एंड 5, 0. तो इन चारों कॉर्नर पॉइंट्स से आपने z की वैल्यू निकाल लेनी है. एट 0,3 यू विल बी हैविंग द वैल्यू एज 150. 0,6 पे दिस विल बी 300. 9,0 पे 270 एंड 5,0 पे दिस विल बी 150. आपको z की वैल्यू मिनिमाइज करनी थी, सो 150 विल बी योर दिस मिनिमम वैल्यू एंड दैट इज अकरिंग एट टू पॉइंट्स. दो पॉइंट्स पे ये वैल्यू आपकी मिनिमम अकर कर रही है. सो योर आंसर विल बी ऑप्शन नंबर डी. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 34. एरिया ऑफ अ ट्रेपीजियम इज डिफाइंड बाय एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू 10 प्लस एक्स इंटू रूट 100 माइनस एक्स स्क्वायर. देन द एरिया वेन इट इज मैक्सिमाइज इज, आपको एरिया बताना है जब ये मैक्सिमाइज होगा. तो वी विल फाइंड आउट द डेरिवेटिव फर्स्ट ऑफ ऑल और फिर सेकेंड डेरिवेटिव चेक करने के लिए क्रिटिकल पॉइंट पे कि वेदर द वैल्यू इज मैक्सिमम और नॉट एंड देन सिंप्लीफाई. सो एफ ऑफ एक्स हमें गिवन है 10 प्लस एक्स रूट 100 माइनस एक्स स्क्वायर. यू इंटू वी लगा दोगे आप यहाँ पे, सो यू विल बी हैविंग दिस यू एज इट इज. डेरिवेटिव ऑफ दिस विल बी 2 रूट 100 माइनस एक्स स्क्वायर इंटू माइनस 2x देन प्लस वी. सो रूट 100 माइनस एक्स स्क्वायर एज इट इज. डेरिवेटिव ऑफ 10 प्लस एक्स विल बी 1. तो उसको आप लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा. ये 2 और ये 2 कैंसिल आउट हो गया. आफ्टर दैट वी विल टेक द एलसीएम. सो रूट 100 माइनस एक्स स्क्वायर विल बी द एलसीएम. यहाँ माइनस एक्स इनसे मल्टीप्लाई होके यू विल बी हैविंग माइनस 10 एक्स माइनस एक्स स्क्वायर. यहाँ पे 100 माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट, 100 माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट विल गिव यू 100 माइनस एक्स स्क्वायर विदाउट रूट. अब इसको सिंप्लीफाई कर लो. दिस इज माइनस 2 एक्स स्क्वायर माइनस 10 एक्स प्लस 100 अपॉन में 100 माइनस एक्स स्क्वायर. फॉर द क्रिटिकल पॉइंट्स पुट एफ डैश एक्स इज इक्वल टू 0. तो ये उधर चला जाएगा, 0 हो जाएगा. ऊपर न्यूमरेटर में आपका माइनस 2 कॉमन आ रहा है. सो यू विल बी हैविंग एक्स स्क्वायर प्लस 5 एक्स माइनस 50 इक्वल टू 0. सो द फैक्टर्स विल बी 10 एंड 10 एक्स माइनस 5 एक्स माइनस 50 इक्वल टू 0. एक्स इज इक्वल टू माइनस 10 एंड एक्स इज इक्वल टू 5. अब x जो है क्योंकि उसकी ट्रेपीजियम की किसी ना किसी साइड को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, वेरिएबल है उसके लिए, तो दिस कैन नॉट बी नेगेटिव. तो ये आपका रिजेक्ट हो जाएगा. यानी कि x इज इक्वल टू 5 पे वी विल चेक वेदर द फंक्शन इज मैक्सिमम और मिनिमम. आप इसका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकाल लेंगे. तो योर सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव सेम वे में आप इसका निकाल लेंगे. यहाँ पे एफ डैश एक्स यू बाई वी आप लगा लोगे यहाँ पे. सो एफ डबल डैश एक्स जो है दैट विल बी माइनस 2x क्यूब माइनस 300x माइनस 1000 अपॉन
100 माइनस x टू द पावर 3 बाई 2. अब इसकी वैल्यू हमने चेक करनी है वेदर दिस इज मैक्सिमम और मिनिमम. सो x को आप यहाँ पे 5 फुट करोगे. जब आप x को 5 फुट करोगे तो ये वैल्यू आपकी नेगेटिव आएगी. So this is less than zero means x is equal to 5 is a point of maximum. Or maximum area आपने निकाल लेना है इसका. You will put the value this x को 5 put कर दोगे f of x में, तो you will get your answer as 75 root 3. So 75 root 3 centimeter square, यानी कि option C will be your answer. इसको complete कर लेना, calculations हैं बस इसमें, so that you will do yourself. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 35 हम बहुत बार कर चुके हैं, बुक का ही क्वेश्चन है ये, तो आई होप कि आपको इसका आंसर भी अब याद होगा. इफ ए इज अ स्क्वायर मैट्रिक्स सच दैट ए स्क्वायर इज इक्वल टू ए, देन आई प्लस ए होल क्यूब माइनस 7a इज. अब आपको ए स्क्वायर जो है दैट इज गिवन टू बी इक्वल टू ए, तो I plus A whole cube, A plus B whole cube का फॉर्मूला लगा के यू विल सिंप्लीफाई दिस एंड यू विल गेट योर आंसर एज I. सो ऑप्शन D विल बी योर आंसर. सो दिस यू विल डू योरसेल्फ. क्वेश्चन नंबर 36 इज अगेन अ स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन. आपको tan inverse x जो है दैट इज गिवन टू बी इक्वल टू y. tan inverse x आपको y के इक्वल गिवन है, सो यू आर टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ y. एंड यू नो दैट y की वैल्यू के लिए आप tan inverse x का जो है वैल्यूज दे दोगे. तो tan inverse x जो है दैट लाइज बिटवीन द ओपन इंटरवल माइनस pi by 2 टू pi by 2. सो y विल ऑल्सो लाई बिटवीन माइनस pi by 2 टू pi by 2. सो c ऑप्शन विल बी योर आंसर. देन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37, ये भी विदाउट कैलकुलेशन डायरेक्ट होने वाला है आपका क्वेश्चन. सो आप यू कैन सी जो आपका पेपर है दैट इज कॉम्बिनेशन ऑफ द स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन जो आप डायरेक्ट रिजल्ट यूज करके कर सकते हो. एंड यू हैव टू सिंप्लीफाई द गिव द सॉल्यूशन ऑल्सो. तो 90 मिनट्स के हिसाब से यू आर टू डू द प्रैक्टिस. जितनी आप रिटन प्रैक्टिस करोगे उतनी आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी. अब हमें गिवन है लेट एफ बी अ फंक्शन सच दैट 1 इज एसोसिएटेड विद 4, 2 इज एसोसिएटेड विद 5, 3 is associated with 6. 1, 4, 2, 5, 3, 6 be a function from A to B. Based on the given information, F is best defined as. It is a surjective function. Surjective means onto. It is an injective function, 1, 1. Bijective function, 1, 1 and onto. It is simply a function. We cannot say anything out of these. Ki 1, 1 hai, onto hai, bijective hai. Inme se hum agar कुछ नहीं कह सकते तो वी विल सिंपली से दैट दिस इज अ फंक्शन. अब 1 इज एसोसिएटेड विद 4, 2 विद 5, 3 विद 6. ए का हर एलिमेंट बी के एलिमेंट्स के साथ एसोसिएटेड है एंड 1 एलिमेंट इज एसोसिएटेड विद 1 ओनली. तो फंक्शन आपका 1 1 है, यानी कि फंक्शन इज इंजेक्टिव. एक तो ये हो गया. नाउ लेट अस चेक इट फॉर द सब्जेक्टिव. ऑन टू के लिए आप इसको चेक करेंगे. अब आपकी जो रेंज है वो 4, 5 और 6 से बनेगी. 7 जो है वो एक एक्स्ट्रा एलिमेंट है कोर डोमेन में विच इज नॉट अ पार्ट ऑफ रेंज. सिंस रेंज इज नॉट इक्वल टू कोर डोमेन और वी कैन से रेंज इज अ सबसेट ऑफ कोर डोमेन, तो फंक्शन आपका ऑन टू नहीं है. सो इंजेक्टिव फंक्शन जो है दैट विल बी योर आंसर. सो ऑप्शन बी यू विल मार्क. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अगेन फ्रॉम योर बुक ओनली. Points on the curve y is equal to x cube minus 11x plus 5 at which the tangent is y is equal to x minus 11r. इस कर्व पे आपको पॉइंट्स निकालने हैं जिसके लिए ये टेंजेंट बने. ये टेंजेंट बने यानी कि स्लोप ऑफ टेंजेंट इज 1. और यहां से जब हम स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालेंगे तो दैट विल बी 3x स्क्वायर माइनस 11, क्योंकि अब ये सेम उसको रिप्रेजेंट कर रही है स्लोप को. So 3x square minus 11 is equal to 1. 3x square equal to 12. X square equal to 4. Yani ki x is equal to plus minus 2. Ab aapke paas x ki value plus minus 2 aa gayi hai. You are to find the value of y. Y ki jab aap values nikaloge, x is equal to 2k. This is 2 cube minus 22 plus 5.
सो दिस इज 13 माइनस 22 दैट इज माइनस 9. इसमें भी चेक करो, x को जब आप 2 पुट करोगे तो दैट विल गिव यू माइनस 9, यानी कि 2 कॉमा माइनस 9 एक पॉइंट है, क्योंकि हम इनका इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल रहे हैं, तो दैट पॉइंट शुड सेटिस्फाई बोथ ऑफ द गिवन इक्वेशंस. अब जब आप x को माइनस 2 पुट करोगे तो यहाँ से यू विल बी हैविंग द वैल्यूज ऑफ y एज माइनस 8 प्लस 22 प्लस 5, सो दिस इज 19. अब इसमें जब आप x को माइनस 2 पुट करोगे, माइनस 2 माइनस 11, दिस विल गिव यू y एज माइनस 13. यहाँ वो कह रहे हैं 19 है, यहाँ वो कह रहे हैं 13 है, सो दिस पॉइंट विल बी रिजेक्टेड एंड 2 कॉमा माइनस 9 जो है दैट विल बी योर आंसर. सो ऑप्शन बी विल बी योर आंसर. ऑप्शन एक आपको ऐसे भी गिवन है जिसमें माइनस 2 कॉमा 19, यहाँ पे था ये माइनस 2 कॉमा 19. सो एक ऑप्शन आपका वो भी है जिसमें ये और ये दोनों पॉइंट्स गिवन है, तो ये चीजों का आपने ध्यान रखना है. ये नहीं कि आंसर आपने निकाल दिया उसके बाद जो अगर कंडीशंस है वो सेटिस्फाई हो रही है तभी वो दोनों ऑप्शंस लेके चलनी है, अदरवाइज जैसे इस पार्ट में है कि ये वाला जो है उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा पार्ट तो ये रिजेक्ट हो रहा है, तो रिजेक्शन वाले केसेस का आपने खास ध्यान रखना है, अदरवाइज पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके भी आपका आंसर गलत हो जाएगा उसका कोई फायदा नहीं है. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14. नेक्स्ट क्वेश्चन में वी आर गिवन A is equal to alpha beta gamma and minus alpha, and we are given that A square is equal to 3 times identity matrix. 3 times identity matrix means ये हो गया, और A square equate करेंगे हम यहाँ पे. A square जब हम calculate करेंगे तो that will be alpha square plus beta gamma. यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, हेयर ऑल्सो वी विल बी हैविंग अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा गामा. अब जब आप इनको कंपेयर करेंगे तो फ्रॉम हेयर वी विल बी हैविंग अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा गामा इज इक्वल टू 3. सो आंसर आप ऑप्शंस के अकॉर्डिंगली चेक कर लेंगे. ऑप्शन में यू आर हैविंग ये दोनों टर्म्स उधर चली जाएंगी, 3 माइनस अल्फा स्क्वायर माइनस बीटा गामा इज इक्वल टू 0, सो योर ऑप्शन सी विल बी द आंसर. Now moving on to question number 41. Section C में बेटे आपको 10 questions given होंगे और इसमें से कोई 8 जो है आपने overall 8 questions जो है वो attempt करने होंगे. आपको I think मैं already बता चुकी हूँ कि जो questions आपको अच्छे से आते होंगे आपने वही attempt करने हैं. Don't try to attempt the extra questions क्योंकि आपके first वाले जो भी 8 बनेंगे, मान लो अगर 10 में से आपको 8 करने हैं तो first वाले 8 जो आपको स्कोर देंगे दैट स्कोर विल बी काउंटेड. बेशक 8 में से आपके 5 मार्क्स आ रहे हैं और लास्ट अगर 9th और 10th वाला आपका सही भी है तो दैट स्कोर विल नॉट बी काउंटेड. सो यू हैव टू बी वेरी अटेंटिव व्हाइल मार्किंग द आंसर्स. नाउ क्वेश्चन नंबर 41 में वी आर गिवन फॉर एन ऑब्जेक्टिव फंक्शन जेड इज इक्वल टू ए एक्स प्लस बी वाई where a and b both are greater than 0, the corner points of the feasible region determined by a set of constraints are. Corner points hame given hai 0 20 10 10 30 30 and 0 40. The condition on a and b such that the maximum z occurs at the point 30 30 and 0 40. हमने ए और बी के लिए कंडीशन निकालनी है ताकि जो मैक्सिमम ऑफ जेड है वो इन दो पॉइंट्स पे एग्जिस्ट करे. अब मैक्सिमम ऑफ जेड इन दो पॉइंट्स पे एग्जिस्ट करे यानी कि इन दोनों पॉइंट्स पे जेड की जो भी वैल्यू आएगी दैट विल बी इक्वल. तो आप क्या करोगे, एक्स और वाई को 30-30 पुट करो, एक्स और वाई को 0-40 पुट करो और दोनों वैल्यूज को इक्वेट कर दो. सो वी विल बी हैविंग 30a प्लस 30b इज इक्वल टू, अब 0-40 वाली वैल्यू इक्वेट कर दो तो दिस विल बी 0a, इसको आप ऑमिट कर सकते हो, देन 40b. तो जब आप इसको रीराइट करोगे 30a इज इक्वल टू 10b और वी कैन से 3a इज इक्वल टू b. तो आपकी ऑप्शंस जो हैं दैट इज गिवन इन द फॉर्म ऑफ b माइनस 3a इक्वल टू 0, सो योर ऑप्शन a विल बी द आंसर फॉर दिस. नाउ क्वेश्चन नंबर 42, दिस वी हैव ऑलरेडी डन, ये मैंने करवाया हुआ है ड्यूरिंग द रिवीजन डेज ओनली.
So again, we are discussing because this is an important question. For which value of m, the line y is equal to mx plus 1 is a tangent to the curve y square is equal to 4x. y equal to mx plus 1 जो है वो इसकी m की किस value के लिए जो है tangent बनेगी line पे. So y is equal to mx plus 1 अगर tangent है यानी कि slope of tangent यहाँ से मेरे पास आ गई that is m. और यहाँ से this will be 2y dy by dx is equal to 4 dy by dx is equal to 2y. अब ये दोनों क्योंकि सेम स्लोप को रिप्रेजेंट कर रही हैं, तो m is equal to 2y, यानी कि y पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आ गए मेरे पास 2 upon m. अब 2 upon m को जब मैं यहाँ पे पुट करूंगी तो मेरे पास x की वैल्यू आ जाएगी. सो x आ गया मेरे पास 1 upon 2m square. अब देखो ये जो है आपका ये इस वाले इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा क्योंकि ये इस पे टेंजेंट है. तो अब ये दोनों पॉइंट्स हम इसमें पुट करके वी विल फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ m. सो वी विल बी हैविंग 2 बाय m इज इक्वल टू m टाइम्स x यानी कि 1 बाय 2m स्क्वायर प्लस 1. ये एक m और m कैंसिल आउट हो गया 2 बाय m, ये 1 बाय m इधर आ जाएगा. जस्ट अ मोमेंट, this is 1/2m square. यहाँ पे I have made a mistake. यहाँ पे जब आप square करोगे तो this is also 4. Y square भी हमने put किया है, तो 2/m का square will be 4/m square. So you will be having 1/m square over here. So this is 2/m minus 1/m is equal to 1. 1/m is equal to 1, यानी कि m is equal to 1. So this is your answer. So option C will be your option B will be your answer in this question. Then the next question, number 43. Question number 43 may we are having x into x minus 1 plus 1 raised to power 1/3, where x lies between 0 to 1. So you are to find its maximum value. So it means jahan pe simply aage aapko ek to given hai yahan pe dekho. X lies between 0 to 1. दोनों अगर आप ध्यान से देखो तो this is a closed interval given to you कि value 0 comma 1 के बीच में lie कर रही है. आपको f of x given है x into x minus 1 plus 1 raised to power 1/3. आपको maximum value निकालनी है. Whenever you are to find the maximum value with a closed interval, it means you are to find the absolute maxima. तो आप इसका डेरिवेटिव लोगे, डेरिवेटिव लेके यू विल पुट दैट इक्वल टू जीरो, वहां से आपके पास क्रिटिकल पॉइंट आ जाएगा. देन फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस फंक्शन एट द क्रिटिकल पॉइंट इंक्लूडिंग दिस जीरो एंड वन. उनमें से जो आपकी मैक्सिमम वैल्यू होगी दैट विल बी योर आंसर. अब इसको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं. दिस कैन बी रिटन एज एक्स स्क्वायर माइनस एक्स प्लस 1 रेज टू पावर 1/3. तो जब आप इसका डेरिवेटिव लोगे तो 1 अपॉन 3 इंटू एक्स स्क्वायर माइनस एक्स प्लस 1 रेज टू पावर 2/3 इंटू इसका डेरिवेटिव इज 2x माइनस 1. सो यू आर हैविंग 2x माइनस 1 अपॉन 3 इंटू एक्स स्क्वायर माइनस एक्स प्लस 1 टू द पावर 2/3. अब जब आप इसको इक्वल टू 0 पुट करोगे दिस विल गो टू दिस साइड और आपके पास क्या रह जाएगा 2x माइनस 1 इक्वल टू 0 यानी कि x इज इक्वल टू 1/2. दिस इज योर क्रिटिकल पॉइंट. So you are to find the value at f of 0, f of 1/2 and f of 1. Inme jahan pe bhi aapki value maximum aayegi, that will be your answer. F of 0 pe this will give you 1, f of 1 will also be 1. Yahan pe ye value ho jayegi aapki 3/4 raised to power 1/3. 3/4 is less than 1, to uski power jab aap 1/3 uska jab aap cube root loge, that will be again less than 1. So maximum value jo hai aapki, that is 1. So this was your question number 43. 7 questions are left for this, that we will discuss tomorrow as the time is over.